Subscribe my channel and press the bell icon and never miss another update. अस्सलाम वालेकुम सारे अच्छा धोले धोले अल्लाह करे रेस्टोरेंट में काफ़ी देर लग जाएगी आपको। हाँ जी। ये तो बड़ा 2-3 घंटे बैठना पड़ेगा आपको हमारे पास। जी जी। कार्ड दो कार्ड डुअल है। कार्ड डुअल है ना। डब्बा पकड़ा नहीं यार। तो ये डब्बा पकड़ा दो बैंड अलग है, वो दूसरा बैटरी है। बनाना ada yang bosan. प्लस माइनस कौन सी इनमें से? नफिया या जमा ठीक हो गया।
अल्लाह करे नहीं भाई पहले एक भाई आया था मेरे आए थे वो तो काफी देर बैठ रहा कपल बना दिया था